ये एलजी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन 8 से 10 साल पुराना है। इसमें अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसका टाइमर कभी कहीं भी रुक जाता है। कभी 10 मिनट में रुक जाएगा, कभी 5 मिनट में रुक जाएगा, कभी 3 मिनट में रुक जाएगा। तो इसी को आज चेंज करने हम अपने गांव में ही आए हुए हैं। तो चलिए चेंज करते हैं। टाइमर को चेंज कर दिए हैं, अभी परफेक्टली वर्क कर रहा है। 5 मिनट से चला के देख लिए हैं। पुराना वाला टाइमर ये है, यही ख़राब था, इसको चेंज कर दिए हैं, अभी बढ़िया चल रहा है।